अरे भाई, बीच सड़क पर यह पानी से भरा गड्ढा किसने कर दिया? अब इन गाड़ियों का क्या होगा? आगे देखने से पहले आप लड़कियों को तो भर भर के लाइक करते हो। आज देखते हैं कौन कौन अपने प्यारे तिरंगे के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करता है। इनका तो पापड़ बन गया।